After the discussion of your refrigeration part, now let us move to the air conditioning. So in air conditioning, we have discussed about the properties of the moist air, and the study of the moist air is known as psychrometry. Moist air का मतलब the mixture of dry air and water vapor, right? जो air अभी आपका present है atmosphere में, that is a moist air. उसके अंदर dry air भी है और कुछ part आपका water vapor का भी है. So if let us say if this is एक कोई sample लिया, उसमें आपने this red color dotted is your dry air and black is the water vapor. So if the pressure of this total pressure is let us say PT is the total pressure, volume of this container is let us say V, and temperature of this mixture is T. So we can say that from the Dalton's law we know this, that the partial pressure of vapor, PV is the partial pressure of vapor, PV into V is equal to MV RV T. MV is the mass of vapor, RV is the your characteristic gas constant for the vapor, and T is the temperature of this. And for air we can write PAV is equal to MARAT. A is for dry air. कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं आपकी एयर कंडीशनिंग में. द फर्स्ट वन इज द स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी. द स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी इज द रेशियो ऑफ मास ऑफ वेपर डिवाइडेड बाय मास ऑफ एयर, राइट? इसके अंदर कितना वेपर है डिवाइडेड बाय कितना ड्राई एयर है. एंड द यूनिट ऑफ स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी इज द केजी वेपर पर केजी ऑफ ड्राई एयर, राइट? एयर कंडीशनिंग में जो भी हम बात करेंगे दैट इज पर केजी ऑफ ड्राई एयर. तो स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी का फॉर्मूला आता है 0.622 PV डिवाइडेड बाय PT माइनस PV. PV इज द पार्शियल प्रेशर ऑफ वेपर एंड PT इज द टोटल प्रेशर ऑफ दिस कंटेनर और ऑफ दिस मिक्सचर. तो स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी आपको क्या बताता है? स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी हमको बताता है कि एक सैंपल के अंदर कितना वेपर प्रेजेंट है. द एक्चुअल वेपर प्रेजेंट इन दैट सैंपल इन दैट एयर इज डिनोटेड विद द हेल्प ऑफ स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी. एक टर्म आता है आपका रिलेटिव ह्यूमिडिटी. रिलेटिव ह्यूमिडिटी को हम phi से डिनोट करेंगे. द रिलेटिव ह्यूमिडिटी इज द मास ऑफ वेपर डिवाइडेड बाय द मास ऑफ वेपर अंडर सैचुरेशन कंडीशन. सो दिस इज द रिलेटिव ह्यूमिडिटी, राइट? अगर बात करें आपको एक बेसिक सी अगर एक अंडरस्टैंडिंग दें तो मान लो आपका कोई एक 1 kg का एयर है, तो उसका कुछ एक टेम्परेचर पे मान लो उस टाइम पे टेम्परेचर इज 30 डिग्री सेल्सियस. सो 30 डिग्री सेल्सियस पे 1 kg ऑफ ड्राई एयर का एक वेपर एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी होता है, राइट? वेपर एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी होता है कि वो एयर कितना मास ऑफ वेपर को अपने अंदर होल्ड कर सकता है, right? That is the vapor absorbing capacity of that dry air corresponding to that given temperature. Temperature पे एक बात करते हैं. तो let us say आपके पास 1 kg का dry air है and उसके अंदर अभी at present 200 grams of water vapor is there. So the specific humidity of that air corresponding to that 30 degree Celsius is 200 divided by 1000. The gram की अगर बात करें so it will be your 0.2. So the specific humidity will be 0.2. Now we can say that जो वो 1 kg of dry air है that is at 30 degree Celsius, तो उस एयर का maximum absorption capacity corresponding to that 30 degree Celsius is let us say 500 ग्राम. वो एयर 500 ग्राम तक वाटर वेपर को अपने अंदर होल्ड कर सकता है. If you increase the vapor from 500 to 501, अगर आपने एक यूनिट भी अगर इंक्रीज कर दिया वाटर वेपर, तो वो वाटर वेपर को आप होल्ड नहीं कर सकता. दैट वाटर वेपर विल फॉल डाउन. वो वाटर वेपर आपके एयर से बाहर निकल जाएगा एंड वो कंडेंसेट होकर बाहर निकल जाएगा. सो द मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी ऑफ दैट एयर इज 500. एक्चुअल में अभी प्रेजेंट कितने हैं? 200. So the relative humidity of that air is 200 upon 500, right? That is the relative humidity, that is equal to 0.4. So the relative humidity formula is the mass of vapor divided by the mass of vapor when the air is saturated. Air is saturated का मतलब अगर हम बात करें कि your air is saturated, saturated का मतलब होता है कि जितना वाटर वेपर वो एयर अपने अंदर होल्ड कर सकता है एट दैट पर्टिकुलर टेम्परेचर, उतना उसके पास वाटर वेपर है. उसके अलावा अगर आपने वाटर वेपर उसके अंदर ऐड किया तो वो वाटर वेपर उसके अंदर नहीं रहेगा, वो एयर से बाहर आ जाएगा. सो ऑल्सो द रिलेटिव ह्यूमिडिटी विल बी द पार्शियल प्रेशर ऑफ वेपर. उस
टाइम पे पार्शियल प्रेशर ऑफ वेपर कितना है डिवाइडेड बाय द पार्शियल प्रेशर ऑफ वेपर व्हेन द एयर इज सैचुरेटेड एट द सैचुरेशन कंडीशन. So this is the meaning of relative humidity. So relative humidity जो हमको बताता है, relative humidity will tell us the water vapor absorbing capacity. उसका water vapor absorbing capacity कितना है, that will be told by the relative humidity. So the relative humidity of saturated air will be 100, right? Relative humidity कितना होगा saturated air का 100%. जितना वो उसके अंदर water vapor जितना जा सकता था उतना है उसके पास, so relative humidity is 100. अगर relative humidity 100 से कम है, that means कि अभी और water vapor आप उसके अंदर add कर सकते हैं, right? That is the meaning of relative humidity and specific humidity. And both of that specific humidity is a function of temperature. जो specific humidity होता है that is a function of temperature. आप temperature change करेंगे आपका specific humidity change हो जाता है, right? अगर बात करें कि specific humidity is a function of temperature, अगर temperature को increase करते हैं तो अगर हम temperature को increase करेंगे then your specific humidity will decrease, and if you decrease the temperature then the specific humidity will increase, or relative humidity you can say. Right. So all of them are, specific humidity is your mass of vapor upon mass of air, but the relative humidity is a function of temperature. जो relative humidity होता है वो आपका temperature का function रहेगा. तो अगर आप temperature को increase करते हैं then the relative humidity will decrease. आपका relative humidity कम हो जाता है कि आप temperature बढ़ाओगे तो उसका water absorption capacity बढ़ता है, right? तो relative humidity कम हो जाएगा. तो अगर टेम्परेचर को डिक्रीज करोगे तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी इंक्रीज करता है क्योंकि उसका वाटर वेपर एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी कम हो जाता है. सो रिलेटिव ह्यूमिडिटी इज ए फंक्शन ऑफ टेम्परेचर. नाउ कुछ टेम्परेचर्स होते हैं आपके मॉइस्ट एयर के. फर्स्ट वन इज द ड्राई बल्ब टेम्परेचर. ड्राई बल्ब टेम्परेचर इज दैट टेम्परेचर विच कैन बी मेजर्ड विद द हेल्प ऑफ द नॉर्मल थर्मोमीटर. नॉर्मल थर्मोमीटर से जो आप टेम्परेचर मेजर करेंगे किसी भी मॉइस्ट एयर का, दैट इज द ड्राई बल्ब टेम्परेचर. वेट बल्ब टेम्परेचर इज दैट टेम्परेचर then when you covered the जो वो मेटल का जो टिप होता है आपके थर्मोमीटर का, when you covered that tip with the help of wet cloth, आपने गीले कपड़े से उसको कवर कर दिया है, and after that the temperature note by the that thermometer is known as wet bulb temperature, right? तो आपने गीला कपड़ा उसको बांधा है तो आप क्या कर रहे हैं, अगर ऐसा पूछा जाए कि आपने अगर गीला कपड़ा बांधा है तो यू आर एडिंग द वेपर इन द एयर. आप एयर के अंदर वाटर वेपर को ऐड कर रहे हैं, उसको वाटर प्रोवाइड कर रहे हैं, तो उसको आप सैचुरेशन के पास लेके जा रहे हैं. तो जो वो टेम्परेचर आपका उस टाइम पे नोट करेगा दैट इज द वेट बल्ब टेम्परेचर. एंड फॉर अनसैचुरेटेड एयर, इफ द एयर इज अनसैचुरेटेड देन द ड्राई बल्ब टेम्परेचर इज ग्रेटर देन द वेट बल्ब टेम्परेचर. एंड फॉर द सैचुरेटेड एयर your wet bulb temperature and dry bulb temperature both are equal, and the difference between dry bulb temperature and wet bulb temperature is known as wet bulb depression. Wet bulb depression is dry bulb temperature minus wet bulb temperature. Next is the dew point temperature. Dew point temperature is that temperature at which water vapor present in the air becomes saturated when they are cooled at constant pressure. राइट. आपके पास जो एयर है, लेट अस से अभी जो एयर है आपका उसके अंदर दैट इज अ 1 kg ऑफ एयर. सेम एग्जांपल लेते हैं, 1 kg का एयर है और उसके अंदर जो वाटर वेपर दैट आर 200 ग्राम्स, और अभी जो है प्रेशर इज लेट अस से 2 एटमॉस्फेरिक. अभी आपका प्रेशर इज 2 एटमॉस्फेरिक. हम क्या करते हैं कि कांस्टेंट प्रेशर पे 2 एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेंटेन करके उसको कूल करते हैं, उस एयर को कूल करेंगे. एंड द टेम्परेचर एट विच this water vapor which is present on the air start condensing, जब वो कंडेंस करना स्टार्ट करेगा at constant pressure पे आपने कूल किया, जब वो कंडेंस करना स्टार्ट करेगा that temperature is known as dew point temperature. तो याद रखेंगे dew point temperature को हम कैसे लाए. dew point temperature को हमने constant pressure पे एयर को कूल किया है और उस टेम्परेचर पे जहां पे वाटर वेपर स्टार्ट कंडेंसिंग दैट टेम्परेचर इज नोन एज ड्यू पॉइंट टेम्परेचर. लेट अस से एक एग्जांपल देते हैं. लेट अस से दिस इज अ टीएस डायग्राम. ये टीएस डायग्राम है एंड दिस इज द योर मिक्सचर डोम. आई एम सेइंग लेट अस सपोज एट दिस पॉइंट दिस इज द एयर. एयर का अभी ये वाला पॉइंट है आपका, एयर यहाँ पे है, एंड कॉरस्पॉन्डिंग टू दैट द पार्शियल प्रेशर ऑफ वेपर इज PV. So the temperature corresponding to this point, this temperature is known as dry bulb temperature. This
temperature is known as dry bulb temperature. And at this, let us say at present, let us say the dry bulb temperature is 50 degrees Celsius, right? The dry bulb temperature is 50 degrees Celsius. So corresponding to this 50 degrees Celsius, this is the constant pressure line. This is the constant pressure line, or you can say this is the saturated pressure line corresponding to dry bulb temperature. Corresponding to this 50 डिग्री सेल्सियस ये आपका सैचुरेटेड प्रेशर है. ये सैचुरेटेड प्रेशर नहीं है, राइट? ये तो अभी जो प्रेजेंट है प्रेशर वो है. तो 50 डिग्री सेल्सियस पे दिस प्रेशर लाइन, जो ये वाली प्रेशर लाइन है, कांस्टेंट प्रेशर वाली लाइन, वो पास कर रही है 50 डिग्री से. तो ये हो जाएगा आपका सैचुरेटेड प्रेशर एट 50 डिग्री सेल्सियस. तो दिस इज द सैचुरेटेड प्रेशर. PVS जो आपने यहाँ पे फॉर्मूले में पुट किया था, दैट इज दिस प्रेशर. ये प्रेशर होगा वो 50 डिग्री के कॉरस्पॉन्डिंग जो सैचुरेटेड प्रेशर होगा, दैट इज द सैचुरेटेड प्रेशर. इसका मतलब आपका जब आप एयर को, आपका एयर यहाँ पे आ जाएगा, व्हेन दिस एट दिस पॉइंट यू कैन से, जब आपने यहाँ पे आएंगे आप इस पॉइंट पे, तो आप कहेंगे कि इस पॉइंट पे जब आए, देन द एयर विल स्टार्ट, द वाटर वेपर विल स्टार्ट कंडेंसिंग. क्योंकि समझो दोस्त, ये जो है दिस इज द सैचुरेटेड वेपर लाइन. जब सैचुरेटेड वेपर लाइन पे आ गया, आपने इसको कूल किया, आपने इसका जो है प्रेशर को डिक्रीज किया, हमने इसके प्रेशर को डिक्रीज किया. वी आर डिक्रीजिंग इट्स प्रेशर. नोट करेंगे चीजें, हम इसके प्रेशर को डिक्रीज कर रहे हैं, राइट? इसके प्रेशर को डिक्रीज करके हम इस पॉइंट तक ले आए, ठीक है? पहले यहाँ पे आएगा तो ये वाला प्रेशर होगा, फिर ये वाला प्रेशर, धीरे धीरे जब ये यहाँ पे आ जाएगा, व्हेन दिस प्रेशर विल बिकम द सैचुरेटेड प्रेशर, तो इसके बाद अगर आप इसको कूल करते हैं, देन वाटर वेपर विल स्टार्ट कंडेंसिंग, लिक्विड बनना शुरू हो जाएगा. सो ये पॉइंट कैसे आया? दिस पॉइंट विल कम व्हेन यू आर कीपिंग द टेम्परेचर कांस्टेंट. ड्राई बल्ब टेम्परेचर को कांस्टेंट रखा है, प्रेशर को हम कम कर रहे हैं, राइट? प्रेशर को हम डिक्रीज कर रहे हैं. और इस केस में अगर आप कहें, आप प्रेशर को इंक्रीज कर रहे हैं, क्योंकि ऊपर की तरफ प्रेशर इंक्रीज करता है. तो हम प्रेशर को इंक्रीज करते करते यहां तक पहुंचे हैं, प्रेशर को चेंज करते करते आप यहां तक पहुंचे हैं. तो जब आप यहां पे पहुंच जाएंगे, देन वाटर वेपर विल स्टार्ट कंडेंसिंग, राइट? तो एट एनी पॉइंट, समझो कि इस पॉइंट पे लेट अस से, जब आपने उसके ऊपर एक वेट क्लॉथ डाला था, तो लेट अस से एट दिस टेम्परेचर आपका ये वाला प्रेशर आ गया था, मान लो. सो द टेम्परेचर कॉरस्पॉन्डिंग टू दिस विल बी वेट बल्ब टेम्परेचर, राइट? द टेम्परेचर कॉरस्पॉन्डिंग टू दिस विल बी वेट बल्ब टेम्परेचर. नाउ ड्यू पॉइंट टेम्परेचर क्या होता है? ड्यू पॉइंट टेम्परेचर वो टेम्परेचर होता है जब आप एयर को कूल करेंगे एट द सेम प्रेशर. इसी प्रेशर पे आप एयर को कूल करते करते इस पॉइंट पे जब पहुंचेंगे, देन वाटर वेपर विल स्टार्ट कंडेंसिंग. तो एट दिस प्रेशर, दिस टेम्परेचर इज नोन एज ड्यू पॉइंट टेम्परेचर. This temperature is known as dew point temperature. And for the unsaturated air, your dry bulb temperature is more than the wet bulb temperature, and wet bulb temperature is more than the dew point temperature. But for saturated air, ये तीनों एक होते हैं, तीनों equal होंगे. Next is the degree of saturation. Degree of saturation will tell us, degree of saturation is the ratio of specific humidity of the air divided by the specific humidity of the saturated air. When the air is saturated, then उसका क्या specific humidity है? That is the ratio of omega upon omega s. S is for saturated air, or this will be equal to relative humidity into Pt minus PVS. PVS is this one, divided by Pt minus PV. This is the degree of saturation. Now if you want to calculate what is the enthalpy of moist air, आपको कभी पूछ लेता है enthalpy of moist air. So moist air के अंदर, moist air has two parts, one is the dry air, one is the water vapor. So the total enthalpy of the moist air will be mass of air into specific enthalpy of air plus mass of vapor into specific enthalpy of vapor. तो इसको जब आप सॉल्व करेंगे, then this formula will come. आपको ये वाला फॉर्मूला याद रखना है. This formula is स्पेसिफिक एंथैल्पी ऑफ द मॉइस्ट एयर, स्पेसिफिक एंथैल्पी से बात कर रहे हैं, इज इक्वल टू स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी इनटू 2500 प्लस 1.88 टाइम्स टेम्परेचर प्लस इनटू प्लस 1.005 T. एंड जस्ट नोट वन थिंग, इस फॉर्मूले में जो ये टेम्परेचर रख रहे हैं, दैट टेम्परेचर इज इन डिग्री सेल्सियस.
राइट, ये टेम्परेचर आपका डिग्री सेल्सियस में होगा। तो ये वाला फॉर्मूला याद रखना है, दैट स्पेसिफिक एंथैल्पी विल बी इक्वल टू स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी इनटू 2500 प्लस 1.88 T प्लस 1.005 T एंड द यूनिट विल बी किलो जूल पर केजी ऑफ ड्राई एयर, राइट, पर केजी ऑफ ड्राई एयर की बात करेंगे। नेक्स्ट इज द साइक्रोमेट्रिक चार्ट। साइक्रोमेट्रिक चार्ट आपका कुछ ऐसा दिखता है, राइट। दिस हॉरिजॉन्टल ग्राफ आपको बताता है ड्राई बल्ब टेम्परेचर, और ड्राई बल्ब टेम्परेचर टुवर्ड्स द राइट डायरेक्शन इट इज इंक्रीजिंग, इस डायरेक्शन में आपका इंक्रीज करता है। और जो वर्टिकल लाइन होती है इट विल शो द स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी और पार्शियल प्रेशर ऑफ वेपर, राइट, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी एंड पार्शियल प्रेशर ऑफ वेपर। साइक्रोमेट्रिक चार्ट एक प्रेशर का होता है। साइक्रोमेट्रिक चार्ट एक टोटल प्रेशर इस टाइम पे आपको कांस्टेंट रखना है, राइट। तो हर प्रेशर के ऊपर साइक्रोमेट्रिक चार्ट की वैल्यू अलग आती है, राइट। साइक्रोमेट्रिक चार्ट हर प्रेशर के लिए अलग बनेगा, 1 बार के लिए अलग, 2 बार के लिए अलग, 3 बार के लिए अलग। तो साइक्रोमेट्रिक चार्ट इज कॉरस्पॉन्डिंग टू 1 प्रेशर। सो दिस लाइन इज नोन एज सैचुरेटेड लाइन। ये लाइन जो है वो सैचुरेटेड लाइन है आपका। तो इसके अंदर बहुत सारी लाइंस होती हैं, कुछ देख लेते हैं। दिस कर्व लाइन, दिस लाइन इज द कांस्टेंट रिलेटिव ह्यूमिडिटी लाइन, राइट। और जैसे जैसे आप इस डायरेक्शन में जाएंगे द कांस्टेंट रिलेटिव ह्यूमिडिटी विल इंक्रीज इन दिस डायरेक्शन। इन दिस डायरेक्शन द रिलेटिव ह्यूमिडिटी विल इंक्रीज। दिस horizontal line is the constant partial pressure of vapor line or constant specific humidity line, and this is also the line of constant dew point temperature line। ये लाइन जो होती है वो होता है constant dew point temperature। Vertical line is the constant dry bulb temperature line। This inclined line is the wet bulb temperature line, and ये लाइन जो inclined line है जिसका slope wet bulb से ज़्यादा है, this line is the constant specific volume line। Constant specific volume line। So specific volume is total volume upon mass of air। एंड एक और लाइन होती है कांस्टेंट एंथैल्पी लाइन। कांस्टेंट एंथैल्पी लाइन को जनरली हम लोग बोलते हैं द कांस्टेंट एंथैल्पी लाइन इज अलोंग द वेट बल्ब टेम्परेचर। थोड़ा सा डिफरेंस होता है इनमें, बट हम लोग मानते हैं कि कांस्टेंट एंथैल्पी लाइन इज अलोंग द वेट बल्ब टेम्परेचर। तो साइक्रोमेट्री के अंदर कुछ प्रोसेस होता है। फर्स्ट वन इज लेट अस से सेंसिबल कूलिंग एंड सेंसिबल हीटिंग। सेंसिबल कूलिंग और सेंसिबल हीटिंग का मतलब वी आर ओनली इंक्रीजिंग द टेम्परेचर और डिक्रीजिंग द टेम्परेचर। टेम्परेचर को इंक्रीज या डिक्रीज कर रहे हैं, बाकी सब चीजें को आप चेंज नहीं कर रहे हैं। सो दिस हॉरिजॉन्टल लाइन इज द सेंसिबल कूलिंग, दिस इज हीटिंग इन द इंक्रीज डायरेक्शन, दिस इज कूलिंग। तो सेंसिबल हीटिंग और सेंसिबल कूलिंग में आपका टेम्परेचर या तो इंक्रीज करेगा या डिक्रीज करेगा, बट स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी आपका सेम रहेगा और रिलेटिव ह्यूमिडिटी आपका डिक्रीज या फिर इंक्रीज कुछ भी कर सकता है, इंक्रीज भी कर सकता है, डिक्रीज भी कर सकता है, ठीक है। अगर कूलिंग की बात करें इस डायरेक्शन में जाएंगे तो एट योर इन दिस डायरेक्शन रिलेटिव ह्यूमिडिटी आपका इंक्रीज करता है, और अगर हीटिंग की बात करें तो इस डायरेक्शन में रिलेटिव ह्यूमिडिटी डिक्रीज करेगा। नेक्स्ट इज द ह्यूमिडिफिकेशन एंड डीह्यूमिडिफिकेशन। ह्यूमिडिफिकेशन एंड डीह्यूमिडिफिकेशन का मतलब यू आर चेंजिंग, इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग द स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी ऑफ द एयर बट कीपिंग द टेम्परेचर कांस्टेंट। टेम्परेचर को कांस्टेंट रखेंगे। सो दीज वर्टिकल लाइंस आर द ह्यूमिडिफिकेशन एंड डीह्यूमिडिफिकेशन। If the specific humidity is increasing in the upward direction, then it is humidification, and if it is in the downward direction, that is your dehumidification। इसमें ड्राई बल्ब टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है, आपका स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी इंक्रीज या डिक्रीज करेगा, बट रिलेटिव ह्यूमिडिटी विल इंक्रीज और डिक्रीज। रिलेटिव ह्यूमिडिटी इंक्रीज भी कर सकता है, डिक्रीज भी कर सकता है। ह्यूमिडिफिकेशन की बात करेंगे तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी इंक्रीज करता है ऊपर की तरफ, डीह्यूमिडिफिकेशन में रिलेटिव ह्यूमिडिटी डिक्रीज करता है। नेक्स्ट इज अ कूलिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन, बोथ दोनों को इंक्रीज, आप टेम्परेचर को कम कर रहे हैं बट स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी को इंक्रीज कर रहे हैं। सो दिस इंक्लाइंड लाइन इन दिस डायरेक्शन, ऊपर की डायरेक्शन में टेम्परेचर कम हो रहा है, जैसे जैसे इस डायरेक्शन में जा रहा है टेम्परेचर कम हो रहा है और ह्यूमिडिटी बढ़ रही है। सो दिस इज द कूलिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन। Our next topic of discussion in the air conditioning is your latent heat factor and sensible heat factor. Suppose we have a process, this process is your cooling and dehumidification, right? Here that specific humidity is also decreasing during this process and temperature is also decreasing.
तो ये प्रोसेस है आपका कूलिंग एंड डीह्यूमिडिफिकेशन, दैट इज द प्रोसेस 1 to 2. So we can say that from 1 to 2 we also go by this path. Let us say we first go by this 1 to 3 and then 3 to 2. Right, 1 से 2 जाने का आपके पास एक और तरीका है, that is from 1 to 3 we'll go straight in the vertical direction and then 3 to 2 in the horizontal direction. So this 1 to 3 is your process, what is dehumidification, in which the temperature will remain constant, and 3 to 2 is the sensible cooling, in which your humidity will remain constant. So the total heat which is rejected in this process 1 to 2 will be H1 minus H2, and during this process 3 to 2 it is the sensible cooling, and we can say this is a sensible heat involved in this. So the sensible heat in this case will be H3 minus H2, and from 1 to 3 it is the dehumidification, and we are saying that their temperature is constant, so it is the latent heat. So the latent heat will be H1 minus H3. So the sensible heat factor is the ratio of your sensible heat upon total heat, and your latent heat factor is the ratio of your latent heat upon total heat. So you have two factors, sensible heat factor and latent heat factor, and the summation of your sensible heat factor plus latent heat factor will be equal to 1. क्वेश्चन पूछ सकते हैं आपसे. Next is a bypass factor. Bypass factor is we have again this process 1 to 2 which is the cooling and dehumidification. Bypass factor क्या होता है दोस्त, अगर मान लो आपने किसी एक एयर एक ट्यूब से पास किया, एक किसी एपरेटस के से पास किया, एंड उस एपरेटस का टेम्परेचर, मान लो एयर का टेम्परेचर नाउ इज लेट अस से 50 डिग्री सेल्सियस, और उस एपरेटस का टेम्परेचर इज लेट अस से 20 डिग्री सेल्सियस. सो जब एयर उस 20 डिग्री सेल्सियस के ट्यूब में से पास करेगा तो एयर का टेम्परेचर डिक्रीज होगा, राइट. सो वी आर सेइंग दैट द प्रोसेस इज फ्रॉम 1 to 2. सो आपका एयर का टेम्परेचर लेट अस से 30 डिग्री सेल्सियस पे आके रुक गया. जब वो एयर उससे बाहर निकला तो आपका टेम्परेचर एयर का था 30 डिग्री सेल्सियस. ट्यूब का टेम्परेचर इज 20, एयर का टेम्परेचर इनिशियल इज 50 डिग्री सेल्सियस. सो अगर इस 1 to 2 को आगे एक्सटेंड करते हैं तो जहां पे ये कट करता है इसको बोलते हैं एपरेटस ड्यू पॉइंट, एपरेटस ड्यू पॉइंट टेम्परेचर. सो बाईपास फैक्टर क्या होता है, तो हम कह रहे हैं कि आपका जो चेंज हुआ, जो टेम्परेचर चेंज हुआ दैट इज फ्रॉम 50 to 30, राइट. चेंज कितना हो सकता था, फ्रॉम 50 to 20 तक आप उसका टेम्परेचर चेंज कर सकते थे. तो बाईपास फैक्टर इज हाउ मच द चेंज इन टेम्परेचर इज नॉट पॉसिबल, कितना टेम्परेचर चेंज नहीं हुआ, राइट. बाईपास फैक्टर इज कितना टेम्परेचर चेंज नहीं हुआ. तो कितना चेंज नहीं हुआ, दैट इज T2 माइनस टेम्परेचर ऑफ दिस apparatus dew point divided by कितना maximum change, how much maximum change the temperature can happen, that is T1 minus ADP, right. This is the bypass factor. So bypass factor is also written as your specific humidity at point 2 minus specific humidity at your apparatus dew point temperature divided by specific humidity at point 1 divided by minus specific humidity at ADP. And this is also approximately equal to H2 minus HADP divided by H1 minus HADP, right. आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं. And efficiency क्या होता है, efficiency is कितना change हुआ divided by कितना maximum change हो सकता था. So we can say your efficiency will be H1 minus T1 minus T2, इतना temperature change हुआ divided by maximum possible is T1 minus ADP, right. इतना maximum आपका temperature possible था. So this is all about your bypass factor. Now if you can say if there is two different airs are coming and you are mixing them, अगर दो different streams को आप mix करते हैं, तो अगर mixing process को discuss करें तो specific humidity of the mixture is MA1, that is the mass of dry air. MA is your mass of dry air, right. So MA1 is mass of dry air in the one stream into omega1 specific humidity of the first stream plus MA2 into W2 divided by MA1 plus MA2. Enthalpy of the mixture will be MA1H1 plus MA2H2 divided by MA1 plus MA2, and the temperature of the mixture will be
Ma1T1 प्लस Ma2T2 डिवाइडेड बाय Ma1 प्लस Ma2। बस एक चीज याद रखेंगे, हियर द टेम्परेचर इज इन डिग्री सेल्सियस। सो दिस इज ऑल अबाउट योर एयर कंडीशनिंग। एयर कंडीशनिंग से न्यूमेरिकल आएंगे तो बेसिक न्यूमेरिकल आएगा, या फिर अगर रेफ्रिजरेशन की बात करें तो वेपर कंप्रेशन सिस्टम पे आपको एक न्यूमेरिकल मिलने के चांसेस ज़्यादा हैं। और आपको जो वो फॉर्मूला था आपका वेपर एब्जॉर्प्शन साइकिल का COP, दैट इज ईगो अपॉन गोई, वहाँ से आपको चांसेस हैं क्वेश्चन आने के। एंड RAC को आप छोड़ के नहीं जाएंगे। आप RAC को अगर बेसिक्स RAC का कॉन्सेप्ट भी अगर आपने क्लियर किए, देन ऑल्सो यू विल बी एबल टू सॉल्व द क्वेश्चन।